इससे पहले कि देखे निकल जाता हूँ। बारिश में कहाँ जा रहे हो? भगवान हर जगह है कि बीवी हर जगह है? बताओ ना, बारिश में कहाँ जा रहे हो? कहाँ हो रही है बारिश? अभी लौट आऊंगा ना आधे घंटे से। नहीं हो रही तो क्या हो सकती है, चलो अंदर। महिलाएं बारिश में सूखे कपड़े बाहर तार में छोड़ सकती, लेकिन शाम के समय पति को बाहर नहीं छोड़ सकती।